अगर ये प्रॉब्लम आपके भी इन्वर्टर में हो रहा है। हेलो दोस्तों, अगर इन्वर्टर में सभी लाइटें चालू हो जाए और बीप की आवाज़ आने लगे तो क्या कारण हो सकता है। तो पहला कारण दोस्तों, बैटरी जब लो हो जाती है, पूरी डाउन हो जाती है तो ये प्रॉब्लम आता है। और दूसरा, जब अंदर के तरफ 2 कैपेसिटर लगे हुए रहते हैं जो मेन लाइन के रहते हैं तो ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब उसके बाद हम अभी आपको बताने वाले हैं, जो 2 कैपेसिटर है हमने नए डाले हैं, जो ऑरेंज कलर के हैं, इसके अंदर 2 कैपेसिटर हमने नए डाल दिए हैं। हेलो दोस्तों, हमारा जो इन्वर्टर था उसके अंदर हमने जो बताया था कि इसके 2 कैपेसिटर फटे हुए हैं, तो हमने ये चेंज कर दिए। देख सकते हैं ये ऑरेंज रंग के आपको दिख रहे हैं, तो हमने 2 कैपेसिटर चेंज कर दिए हैं। अभी हम चालू करके आपको बताएंगे कि अब प्रॉब्लम आता है या नहीं आता है। देख सकते हैं अब कंप्लीट वर्क। अब इसके अंदर जो पहले प्रॉब्लम था, ये वाला प्रॉब्लम इसके अंदर अब नहीं है। अभी हम बंद करके चालू करके फिर से बताएंगे। देखिए कम्प्लीटली चालू हो गया। अभी हम प्लग को निकाल देते हैं। कम्प्लीटली चालू हो गया है। वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक करें, जितना हो सके दोस्तों उतना वीडियो को शेयर करें। थैंक यू।